service, and we are so grateful that you can join with us through this medium of technology. And if you haven't subscribed to our channel, or if you haven't followed us still in Instagram and Facebook, we want to remind you, please do it and hit the bell icon so that every time we come online, you would get the reminder in your phones, in your tablets, in your TVs. And this morning, we just want to say and remind you that God has a special word for you, and His word can change your life. It can change your destiny, and it can change you once and for all. Come, let us pray and invite the Holy Spirit to take over. Heavenly Father, we come before you, Lord, with a humble heart. As your word says, O Lord, a broken heart and a contrite spirit, you will never despise, O Lord. So Jesus, we come before you with our brokenness. We come before you with our empty heart. We come before you just the way we are, raw and simple, O Lord. And we pray this morning, O Lord, as we are in our homes worshiping you, praising you, Lord, God, waiting to hear your word. We pray, Holy Spirit, please take over our lives, O Lord. Take over our heart, O Lord God. And Jesus, this morning, you be glorified in our homes. You be glorified in our family. You be glorified in our situation, O Lord. And through everything, O Lord God, use us for your glory and honor, O Master. And we pray, O Lord Jesus, Holy Spirit, you speak to us and you minister to us this morning, O Lord. Give us the word that we need, O Lord God, and help us, O Lord, to pay heed, O Lord, to your word, and help us to do just as you want us to do, Master. We welcome you once again. We commit this whole service into your hand, O Lord. Take over, Lord Jesus. We exalt you. In your name we pray. Amen. Yes, Lord, yes, yes, Lord, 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 yes,
yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. योग्य है मेमना जो कलिशा मिलकर गाएंगे।
योग्य है राजा जो विजयी हुआ, योग्य है मेमना जो मारा गया। योग्य है राजा जो विजयी हुआ, योग्य है मेमना जो मारा गया।
You can.
हमारे करीब है। धन्यवाद परमेश्वर।
परमेश्वर कि आप हमें कभी नहीं छोड़ते हैं, आप हमें कभी अकेला होने नहीं देते हैं, आपकी उपस्थिति सदा सर्वदा तक हमारे साथ में है। धन्यवाद परमेश्वर, धन्यवाद परमेश्वर, धन्यवाद परमेश्वर। सारी महिमा सारा आदर हम आपको ही चढ़ाते हैं। आमेन। हालेलुया, प्रभु की स्तुति हो। सो मैं आशा करती हूँ कि आप सभी जन अपने घरों में सुरक्षित है और सही सलामत है, और परमेश्वर का अनुग्रह हम हर एक के जीवन में होने की वजह से फिर से एक बार हम सभी जन विश्राम दिन में परमेश्वर के उपस्थिति में परिवार सहित अपने घर में रह कर के हम प्रभु की आराधना कर रहे हैं। सो प्रभु को धन्यवाद हो ये समय के लिए। हम प्रार्थना करेंगे हमारे प्रियजनों के लिए जिनका बर्थडे एनिवर्सरी इस सप्ताह पड़ता है। सो हम एक वचन उनके लिए पढ़ना चाहेंगे। मे द फेवर ऑफ गॉड एंड हिज ब्लेसिंग्स बी अपॉन यू रिचली ऑन योर बर्थडे एंड एनिवर्सरी। वी प्रे फॉर यू अकॉर्डिंग टू जेम्स 1:12। इफ योर फेथ रिमेन्स स्ट्रांग इवन व्हाइल सराउंडेड बाय लाइफ्स डिफिकल्टीज, you will continue to experience the untold blessings of God. True happiness comes as you pass the test with faith and receive the victorious crown of life promised to every lover of God. Wish you a very happy birthday and happy anniversary. आपके जन्मदिन और शादी की सालगिरह के अवसर पर परमेश्वर का अनुग्रह और ढेर सारी आशीष आपको मिले। याकूब 1:12 के अनुसार हम आपके लिए प्रार्थना करते हैं, धन्य है वो मनुष्य जो परीक्षा में स्थिर रहता है, क्योंकि वो खरा निकलकर जीवन का वो मुकुट पाएगा जिसकी प्रतिज्ञा प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों को दी है। हमारी ढेर सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएँ। हैप्पी बर्थडे और हैप्पी एनिवर्सरी। आइए हम प्रार्थना करें इस वचन के अनुसार। परमेश्वर पिता, हम प्रार्थना करते हैं हमारे प्रियजनों के लिए जिनका बर्थडे एनिवर्सरी आज और इस सप्ताह पड़ता है। प्रभु हम धन्यवाद देते उनके लिए प्रभु, जिन्हें प्रभु आपने अपनी कलीसिया में देख करके हम हर एक को आशीष दी प्रभु। परमेश्वर पिता हम प्रार्थना करते याकूब 1:12 के मुताबिक प्रभु, जिस तरह से आपका वचन कहता है कि धन्य है वो व्यक्ति जो परीक्षा में स्थिर रहता है और वो खड़ा निकलकर जीवन का वो मुकुट पाएगा जिसे परमेश्वर प्रेम करने वालों के लिए देने की प्रतिज्ञा की है। प्रभु इस वचन के मुताबिक हम यही प्रार्थना करते हैं उनके लिए। प्रभु परमेश्वर पिता आप उन्हें सहायता करें प्रभु, अगर वो किसी भी प्रकार की परीक्षा से गुजर रहे हैं प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं पवित्र आत्मा उन्हें आप सहायता करें ताकि उस परीक्षा से वे प्रभु खड़ा निकल सके प्रभु, और जो प्रतिज्ञा आपने उनके लिए रखी है प्रभु, जीवन का मुकुट जो आप देना चाहते हैं प्रभु, उस मुकुट को वे प्राप्त कर सके। परमेश्वर हम आपकी सुरक्षा उनके जीवन में मांगते हैं प्रभु, आपकी ओर से सहायता उनके जीवन में मांगते हैं परमेश्वर पिता, और प्रभु आपका अनुग्रह लगातार उनके जीवन में बनी रहे प्रभु, और हमेशा प्रभु आपकी दृष्टि प्रभु उनके जीवन में लगी रहे प्रभु। परमेश्वर पिता धन्यवाद देते इस प्रकार प्रभु हम सभी मिलकर के उनके लिए प्रार्थना कर पाए हैं। आदर महिमा प्रभु हम आपको देते हुए यीशु प्रभु आपके जीवित और पवित्र नाम से मांगते हैं, आमीन। सो पास्टर और पूरी विक्ट्री फैमिली की ओर से आप सबको आपके बर्थडे एनिवर्सरी का बहुत बहुत बधाई। प्रभु आपको आशीष दे और अपना अनुग्रह आप पर हमेशा प्रभु लगाए रखे। आइए हम उत्साह के लिए एक वचन को पढ़ेंगे। यहाँ कहता है भजन संहिता 37:3-5 में, यहोवा पर भरोसा रख और भला कर, देश में बसा रह और सच्चाई में मन लगाए रह। यहोवा को अपने सुख का मूल जान और वो तेरे मनोरथों को पूरा करेगा। अपने मार्ग की चिंता यहोवा पर छोड़ और उस पर भरोसा रख, वही पूरा करेगा। हालेलुया। यहाँ पर ये वचन हमें इस बात को फिर से एक बार याद दिलाता है कि हमें परमेश्वर पर भरोसा करना है। यहाँ पर जब हम पढ़ते हैं टीपीटी में 3 कहता है, कीप ट्रस्टिंग इन द लॉर्ड एंड डू व्हाट इज राइट इन हिज आइज,
Fix your heart on the promises of God and you will be secure. Feasting on His faithfulness. कहता है कि हमें परमेश्वर पर भरोसा रखना है और जो परमेश्वर के दृष्टि में सही है उन बातों को आपको मुझको करना है. हालेलुया. आपको मुझको देखना है कि हम जो कुछ कर रहे हैं, जो कुछ हम करने वाले हैं, उन तमाम बातों में क्या हम परमेश्वर की इच्छा को जान रहे हैं. ये बहुत ज़रूरी है. परमेश्वर पर भरोसा करते हुए, सिर्फ भरोसा ही नहीं करना है बल्कि भरोसा करते हुए जिन कामों को हम करते हैं वो काम परमेश्वर के आगे ग्रहण योग्य होना है, परमेश्वर के आगे सही होना है. मेरे प्रिय हो, कहता है कि जो परमेश्वर के आगे सही है उन कामों को हमें करना है और हमारे दृष्टि को, हमारे सोच, हमारे विचार को हमें परमेश्वर के प्रतिज्ञा पर, जो उनका वचन है, इस पर हमें लगाए रहना है. क्योंकि परमेश्वर अपने वचन के प्रतिज्ञा के अनुसार वो आपको मुझको आशीष देते हैं. अपने वचन के प्रतिज्ञा के मुताबिक वो हमारे जीवन में आश्चर्य कर्म को करता है. इसीलिए वचन कहता है कि हमें परमेश्वर पर अपने दृष्टि को लगाए रहना है. और चार में कहता, यहोवा को अपने सुख का मूल जान और वो तेरे मनोरथों को पूरा करेगा. हालेलुया. आपका मेरा सुख, आनंद, शांति हमने किस पर लगाया है, किन चीज़ों पर लगाए, ये बहुत सोचना बहुत ज़रूरी है. मेरे प्रियो, यहाँ कहता है कि यहोवा को अपने सुख का मूल जान और वो तेरे मनोरथों को पूरा करेगा. हालेलुया. आपको मुझको संतुष्ट करने वाला, आपको मुझको आनंद देने वाला, आपको मुझको शांति देने वाला, चंगाई देने वाला, सफलता संपन्नता देने वाला परमेश्वर यहोवा है, जिसे आपको मुझको अपने जीवन का सुख का मूल जानना है. क्योंकि सब कुछ उनके द्वारा हमारे जीवन में दिया जाता है. मेरे प्रिय हो, वही है जो आपको मुझको संतुष्ट कर सकता है. इसीलिए मेरे प्रियो, हर समय हमें चाहिए कि हम परमेश्वर को अपना सुख का मूल जाने, ताकि वो हमारी मनोरथ को वो पूरा करे. और पांच में कहता है, अपने मार्ग की चिंता यहोवा पर छोड़ और उस पर भरोसा रख, वही पूरा करेगा. और टीपीटी में यहाँ पर कहता है, गिव गॉड द राइट टू डायरेक्ट योर लाइफ. हमें परमेश्वर को अधिकार देना है कि वो हमारे जीवन के अगुवाई करे, व्यक्तिगत रूप से, पारिवारिक रूप से. मेरे प्रिय हो, परमेश्वर चाहते हैं कि वो हमारा चरवाहा बने, वो हमारे जीवन की अगुवाई करे, वो हमारे परिवार की अगुवाई करे. मेरे प्रिय हो, हमारे पथ की अगुवा, पथ का अगुवा हमें परमेश्वर को ठानना है, ताकि जब वो हमारी अगुवाई करे तो कहता है कि वही हमारी इच्छाओं को पूरा करेगा. हालेलुया. और कहता है, एंड एज यू ट्रस्ट हिम अलोंग द वे यू विल फाइंड ही पुल इट अप परफेक्टली. हालेलुया. इतना महान परमेश्वर आपका मेरा है, जो आपको मुझको इन प्रतिज्ञाओं से वो हमें भरते हैं, इन प्रतिज्ञाओं को वो हमें देते हैं. मेरे प्रिय हो, सो आज की सुबह मैं आप सभी से इतना ही कहना चाहती हूँ कि आइए हम सभी जन परमेश्वर पर भरोसा रख करके उनके आगे जो सही है उन कामों को हम करें, और हम अपने सुख का मूल यहोवा को बनाएं, और हमारे जीवन का जो रास्ता है, हमारे जीवन में जो कुछ भी हम करने वाले हैं, करेंगे, कर रहे हैं, हर एक उन बातों पर हम परमेश्वर को अधिकार दे कि वो हमारी अगुवाई करें. और जब वो हमारी अगुवाई करते हैं मेरे प्रिय हो, तो हमारे मनोरथ को वो पूरा करते हैं, और हर एक उन कामों को वो सफलता देते हैं जो, और उन प्रतिज्ञाओं को, उन आशीषों को वो हमारे जीवन में देते हैं जिसकी प्रतिज्ञा उन्होंने अपने वचन में की है. हालेलुया. सो प्रभु को धन्यवाद तो ये समय के लिए. आइए हम प्रार्थना करें. परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं ये सुंदर दिन के लिए. परमेश्वर, इस वचन के लिए हम धन्यवाद देते हैं प्रभु.
परमेश्वर पिता हम यही प्रार्थना करते हैं प्रभु कि पिता हमें प्रभु व्यक्तिगत रूप से और पारिवारिक रूप से प्रभु आप हमें सहायता करें कि प्रभु हम आप पर भरोसा कर सके प्रभु और आप हमें सहायता करें प्रभु कि हम आपके आज्ञाओं का पालन कर सके उन कामों को प्रभु हम कर सके जो आपकी दृष्टि में प्रभु भला है परमेश्वर पिता हम प्रार्थना करते हैं प्रभु आप हमें सहायता करें कि हम अपने सुख का मूल आपको जाने प्रभु और परमेश्वर पिता हम अपने जीवन के प्रभु जीवन को अगुवाई करने के लिए प्रभु हम आपको समर्पित कर सके पिता ताकि परमेश्वर जो कुछ हम चाहते हैं जो प्रभु जी मनोरथ हमारी है प्रभु जो इच्छा है प्रभु वो आपकी ओर से हमारे जीवन में पूरी होने पाए प्रभु और साथ ही हम प्रार्थना करते हमारे दसवांशों के लिए भेंटों के लिए परमेश्वर हम धन्यवाद देते हैं आपने हमें आशीष दी प्रभु और उन्हीं आशीषों में से आपके वचन के आज्ञा के अनुसार प्रभु हम प्रभु दसवांशों को और प्रभु जी स्वेच्छा भेंटों को हम आपके भवन में लाते हैं प्रभु परमेश्वर हम प्रार्थना करते इन भेंटों को आप ग्रहण करें प्रभु और इन भेंटों के द्वारा प्रभु आपकी महिमा होने पाए प्रभु और पूरी कलीसिया में प्रभु पूरे आपके लोगों के जीवन में प्रभु आपकी ओर से आशीष आने पाए परमेश्वर पिता धन्यवाद देते फिर से एक बार प्रभु ये सुंदर दिन के लिए विश्राम दिन के लिए जो आपने हमें दी है प्रभु परमेश्वर हम आपको आदर और महिमा आपको देते हुए ईश्वर प्रभु आपके जीवित और पवित्र नाम से मांगते हैं आमेन विक्ट्री बाइबल कॉलेज भारत जूम के माध्यम से ऑनलाइन बाइबल कॉलेज पाठ्यक्रम हिंदी में शुरू कर रहा है इसलिए हम आप सभी को इस सुनहरे अवसर को ना खोने के लिए प्रोत्साहित करना चाहते हैं यदि आप परमेश्वर के वचन में बढ़ना और सेवकाई के लिए सुसज्जित होना चाहते हैं तो जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन कराएं। विवरण ब्रोशर में है और अधिक जानकारी के लिए कृपया चर्च कार्यालय से संपर्क करें धन्यवाद आइए हम रेवरेंड डैनियल लेप्चा को हमारे घर से ही जोरदार ताली के साथ आज के वचन के लिए स्वागत करें हालेलुया हालेलुया वी आर सो ग्लैड टू बी बैक विद यू अगेन और आज हम फिर से बहुत खुश हैं कि हम आपके आगे हैं इट्स सच अ प्रिविलेज दैट आई हैव और ये मेरे लिए बहुत ही बड़ा अवसर है टू टेक द वर्ड अक्रॉस टू यू कि मैं परमेश्वर के वचन को आपके पास लेकर आऊं। We are here to bring a wonderful message for you। और हम यहाँ पे उपस्थित हैं कि हम परमेश्वर के वचन को आपके आगे लेकर आए। And I believe God has a message for us all। और मैं विश्वास करता हूँ कि परमेश्वर के पास हम सभी के लिए संदेश है। This is not my word। ये मेरा वचन नहीं है। This is the word of God। पर ये परमेश्वर का वचन है। And when we heed the word of God। और जब हम परमेश्वर के वचन पर ध्यान देते हैं। It delivers us. वो हमें छुटकारा देता है heals us, चंगाई देता है blesses us, और हमें आशीष देता है puts us on the right track, और हमें सही मार्ग पे लेकर आता है Hallelujah. Hallelujah. It's such a blessing to hear the word of God. और ये बहुत आशीष की बात है कि हम परमेश्वर के वचन से सुने Thank you for joining us. धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए God bless you. परमेश्वर आपको आशीष दे We'll have a word of prayer before we go into the word of God. और इससे पहले कि हम परमेश्वर के वचन में जाएं, आइए हम प्रार्थना करें Shall we pray? आइए हम प्रार्थना करें Father God, in the name of Jesus, परमेश्वर पिता यीशु के नाम में We thank you for this wonderful opportunity to come before you. और हम धन्यवाद देते हैं ये बहुत अच्छा अवसर और मौका के लिए कि हम आपके आगे आ पाए Today being at our own homes, और जबकि आज हम अपने घर में हैं Yet we are in the presence of God. पर हम फिर भी आपकी उपस्थिति में हैं Father God, this is a wonderful time. और परमेश्वर पिता ये बहुत ही अच्छा समय है To seek your face as a family. कि हम परिवार के रूप में आपके चेहरे को खोजें. As a church of Jesus Christ. मसीह की कलीसिया होने के रूप में. Holy Spirit, we welcome you. पवित्र आत्मा हम आपको स्वागत करते हैं. Make your word alive to us. और हो सके कि आपका वचन हमें जीवन दे. Help us to receive your word as it comes. और हमें सहायता करें कि जैसा आपका वचन आता है वैसा ही हम उसे ग्रहण करें. Help us receive it with the open heart, O Lord. और सहायता करें कि हम खुले हृदय से उसको ग्रहण कर पाए We know your word brings healing and deliverance to us. हम जानते हैं कि आपका वचन हमें चंगाई और छुटकारा देता है Thank you, Lord Jesus. धन्यवाद यीशु I commit myself and Rachel into your hands. मैं अपने आप को और रेचल को आपके हाथ में समर्पण करता हूँ Thank you for the wonderful privilege, honor that we have.
और धन्यवाद देते हैं आपको कि ये मौका और अवसर आपने हमें दिया है to bring the word of God to our brother sisters कि आपके वचन को हम अपने भाइयों बहनों के पास हम लेकर आए and to pray for every brother sisters need this morning और आज की सुबह हम अपने सारे भाई और बहनों की आवश्यकता के लिए प्रार्थना करते हैं because you said O Lord क्योंकि आपने कहा है प्रभु prayer of faith shall save the sick क्योंकि विश्वास का प्रार्थना जो बीमार है उन्हें चंगाई देता है And prayer of a righteous man is powerful, effective. और धर्मी जन का प्रार्थना शक्तिशाली और सामर्थी है Today we'll pray together, O Lord. और आज हम एक साथ प्रार्थना करते हैं प्रभु Thank you, Jesus. You are there to hear our prayers. और धन्यवाद यीशु कि आप यहाँ पे हैं हमारे प्रार्थनाओं को सुनने के लिए. We bless your holy name. हम आपके नाम को महिमित करते हैं. We lift up your name in every home right now. और हर घर में हम आपके नाम को ऊंचा उठाते हैं. Bless your children, O God. अपने बच्चों को आशीष दे. In Jesus' name we pray. यीशु के नाम में हम प्रार्थना को मांगते हैं. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Battle is not yours. लड़ाई आपकी नहीं है But God's. पर परमेश्वर का है This is the title of my message today. और आज ये मेरा संदेश का शीर्षक है Hallelujah. Hallelujah. The battle is not ours. लड़ाई हमारी नहीं है But God's. पर परमेश्वर का है Today we are going to read 2 Chronicles chapter 20 verses 1 to 30. और आज हम दूसरा इतिहास 20 का 1 से 30 तक को पढ़ेंगे But it's a long chapter. और ये लंबा अध्याय है So we are not going to read entire chapter at once. और पर हम ये पूरे अध्याय को एक साथ नहीं पढ़ेंगे But as you progress in the message, पर जैसे हम संदेश में आगे बढ़ते हैं we'll pick up few verses हम कुछ आयतों को हम लेंगे I will together try to see some of the truths there और हम एक साथ कुछ सच्चाई को वहां पे देखेंगे and we hear the voice of God from those verses और हम उन आयतों से हम परमेश्वर की आवाज को सुनेंगे hallelujah hallelujah God speaks to us through his words और परमेश्वर अपने वचनों के द्वारा हमसे बातें करता है bible says bible कहती है everything written in the bible is for us और जो कुछ भी बाइबल में लिखा है वो हमारे लिए है and today God speaks to us through his written word और आज परमेश्वर अपने लिखे हुए वचन के द्वारा हमसे बात करता है Praise the Lord. प्रभु की स्तुति हो In this passage of the Bible, और इस बाइबल के अध्याय में we read about King Jehoshaphat. और हम राजा यहोशाफत के बारे में पढ़ते हैं He was the king of Judah and Jerusalem. और वो यहूदा और यरूशलेम का राजा था He was a good king. और वो एक अच्छा राजा था Hallelujah. Hallelujah. But what happens? पर यहाँ क्या होता है? Three powerful kings join together and attacking Judah and Jerusalem. और तीन महान राजा एक साथ होकर यहूदा और यरूशलेम पर आक्रमण करते हैं. We see here. और यहाँ हम देखते हैं. A vast army attacking Jehoshaphat. और एक विशाल सेना यहोशाफत पर आक्रमण कर रही है. And Jehoshaphat was alarmed. और राजा यहोशाफत घबरा गया. He was afraid. वो तो डर गया. When someone came and told him. जब किसी ने आकर उससे कहा. That multitude is coming against you from beyond the sea. कि भीड़ समुद्र के पार से तेरे विरोध महान सेना आ रही है. We see here in 2 Chronicles chapter 20 verse 2. और हम यहाँ दूसरा इतिहास 20 का 2 में देखते हैं. Then some came and told Jehoshaphat. Saying, a great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazazon, Tamra, which is En-Gedi. तब लोगों ने आकर यहोशाफत को बता दिया कि ताल के पार से एदोम देश की ओर से एक बड़ी भीड़ तुझ पर चढ़ाई कर रही है और देख वो हसासोन तामर तक जो एन-गदी भी कहलाता है पहुंच गई है When Jehoshaphat heard about this vast army coming against him, जब यहोशाफत ने सुना कि ये विशाल सेना उसके विरोध आ रही है, yes, we read that he was alarmed. हाँ, हमने देखा और पढ़ा कि वो डर गया. But now, as a man of God, पर एक परमेश्वर का विश्वासी होने के रूप से, as a believer, और एक विश्वासी होने के रूप से, as a good king, और एक अच्छा राजा होने के रूप में, what did he do? उसने क्या किया?
It's very interesting to see and learn from the life of Jehoshaphat. और ये बहुत दिलचस्प है कि हम देखें कि यहोशाफत क्या करता है और हम उससे कुछ सीखें. Many a times. और बहुत समय. We believers. और जो हम विश्वासी हैं. We are not known by our action. और पर हम तो अपने कार्यों से नहीं जाने जाते. But we are known by a reaction. पर हम जो प्रतिक्रिया हम करते हैं उससे जाने जाते हैं. Anything can happen to us. कुछ भी हमारे साथ हो सकता है. Good thing, bad thing. अच्छी चीज बुरी चीज कुछ भी हो सकता But है. But the way we react. पर जैसे हम उसका प्रतिक्रिया हम करते हैं. That is very important thing. वो बहुत जरूरी महत्वपूर्ण चीज है. Our reactions are where we stand. और हमारा जो प्रतिक्रिया है वो दिखाता है कि हम कहाँ पर हैं. Our reactions are how strong we are in the Lord. हमारा प्रतिक्रिया दिखाता है कि हम प्रभु में हम कितने मजबूत हैं. So now when King Jehoshaphat heard, learned about the attacks, the vast army attacking him. और जब राजा यहोशाफत को पता चला कि एक विशाल सेना उसके विरोध में आक्रमण कर रही है. Now it's very interesting to see what did he do. और ये बहुत दिलचस्प है देखना कि उसने अब क्या किया. Hallelujah. Hallelujah. Here we are going to see five important truths from this passage of the Bible. और हम यहाँ पे इस अध्याय से पांच महत्वपूर्ण सच्चाई को देखेंगे. You know, in fact, we are going to learn. अब हम इससे सीखेंगे. Five things to do in times of the attacks of the enemy. और दुश्मन के हमले के समय में वो कौन से पांच चीज है जो हमें करना है. हालेलुया. हालेलुया. जनरली आवर एनिमी इज द डेविल. और जो हमारा शत्रु है वो तो शैतान है. बाइबल सेज इन इफिसियंस 6:12. और बाइबल इफिसियो 6:12 में कहता है. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual host of wickedness in the heavenly places. क्योंकि हमारा ये मलयुद्ध लहू और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से है, और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है. We have to understand the nature of our spiritual battle. और हमें हमारी आत्मिक लड़ाई या युद्ध का नेचर को हमें समझना है. Whatever may happen to us. हमारे साथ कुछ भी क्यों ना हो. Whoever may be attacking us. कोई भी हमारा आक्रमण क्यों ना करे. Even sickness might come against us. हमारे विरोध बीमारी आ सकती है. Devil will come against us. शैतान हमारे विरोध आ सकता है. Poverty will come. गरीबी आ सकती है. Many things can come. बहुत चीज आ सकती है. But we have to understand. पर हमें ये समझना है. That we believers, we fight not against the flesh and blood. और हमें ये समझना है कि हम जो विश्वासी हैं, हम लहू और मांस के विरोध नहीं लड़ते. We fight against the principalities and powers. पर हम तो प्रधानों और अधिकारियों के विरोध में लड़ते हैं. We are fighting against the devil and his demonic forces. हम तो शैतान और उसके आत्मिक सेनाओं के विरोध लड़ते हैं. It is the spiritual force. It is the spiritual power. I mean, it is the devil who is, you know, causing so many things to happen against us. ये तो उसके दुष्टता के आत्मिक सेनाएं हैं जो ये सारे बुरे चीज को कर रहा है. So here we are going to learn. और हम यहाँ पे सीखेंगे. When we are attacked by enemy. कि जब शत्रु हमारा आक्रमण करता है. When bad things happen to us. जब बुरी चीज हमारे साथ होती है. When we come under attack of the devil. और जब हम शैतान के आक्रमण के अंदर हम आते हैं. Even when people rise against us. जब लोग हमारे विरोध उठते हैं. Without a reason. और कोई कारण बिना. They accuse us. और वो हम पर आरोप लगाते हैं. They conspire against us. और वो हमारे विरोध में रणनीतियों को बनाते हैं. We have to, you know, we have to learn what to do then. तो हमें सीखना है कि तब हमें क्या करना है. Because many a time devil will stir up people against us. क्योंकि बहुत बार शैतान लोगों को हमारे विरोध में उकसाएगा. Mostly, most of the time, the carnal people are used by the devil. Understand this. और बहुत बार आप ये समझे कि जो लोग शरीर में हैं उन्हें शैतान इस्तेमाल करता है. That is very dangerous for a born again believer to live carnally.
इसीलिए ये बहुत खतरनाक है कि नया जन्म पाया हुआ विश्वासी शरीर में जिए. That's what the Bible says in Romans. और इसीलिए बाइबल रोमियो में कहती है. To be a carnally minded is death. शरीर पर मन लगाना तो मृत्यु है. But to be a spiritual minded is life and peace. पर जब हम आत्मिक चीजों पे मन लगाते हैं वो तो जीवन और शांति है. Hallelujah. Hallelujah. Here we have picked up five very important truths from this passage. और हमने इस अध्याय से पांच महत्वपूर्ण सच्चाई को लिया है. From the life of Jehoshaphat. यहोशाफत के जीवन से. And how he reacted to the attacks of the enemy on him, on his kingdom. और कैसे उसने जब शत्रु उसके विरोध और उसके राज्य के विरोध में आक्रमण किया तो उसने कैसे उसका प्रतिक्रिया किया. First thing he did. और पहला चीज जो उसने किया. He resolved to seek the Lord. प्रभु को खोजने का संकल्प उसने किया. The Holy Spirit gives us light at how to go in the battle. पवित्र आत्मा हमें प्रकाश देता है कि हमें कैसे युद्ध में जाना है. When you seek the face of God. जब हम प्रभु के चेहरे को हम खोजते हैं. When the devil attacking us, when the enemy attacking us. और जब शत्रु हमारे ऊपर आक्रमण करता है. The Lord gives a strategy. तो प्रभु हमें रणनीतियाँ को देता है. When Jehoshaphat heard that a powerful kings were coming against him. और जब यहोशाफत ने सुना कि सामर्थी शक्तिशाली राजा उसके विरोध में आ रहे हैं. And against entire kingdom. और पूरे राज्य के विरोध में. He resolved to inquire of the Lord. उसने ये संकल्प किया कि वो प्रभु को खोजेगा, प्रभु से पूछेगा. With fasting and humbling before God Almighty. अपने आप को उपवास के साथ और विनम्र करके. Let's read 2 Chronicles chapter 21-3. आइए हम दूसरा इतिहास 20 का 1 से 3 तक को पढ़े. It happened after this that the people of Moab with the people of Ammon and others with them beside the Ammonites came to battle against Jehoshaphat. Then some came and told Jehoshaphat, saying, A great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazazon Tamar, which is En-Gedi. And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaim a fast throughout all Judah. इसके बाद मोआबियों और अमोनियों ने और उनके साथ कई मुनियों ने युद्ध करने के लिए यहोशाफत पर चढ़ाई की. तब लोगों ने आकर यहोशाफत को बता दिया कि ताल के पार से एदोम देश की ओर से एक बड़ी भीड़ तुझ पर चढ़ाई कर रही है. और देख, वो हसा सोंत तामर तक, जो एनगेदी भी कहलाता है, पहुंच गई है. तब यहोशाफत डर गया और यहोवा की खोज में लग गया और पूरे यहूदा में उपवास का प्रचार करवाया. When you are under attack, जब आपके ऊपर आक्रमण होता है. You know, when bad times hit us, और जब बुरे दिन हमें आक्रमण करता है. What we should do, हमें क्या करना है. The best thing as a believer to do is to seek the face of God. और ये सबसे अच्छा चीज जो एक विश्वासी होने के रूप में हम वो कर सकते हैं कि हम प्रभु को खोजें. Instead of running after people. और लोगों के पीछे भागने के वजह. Let's seek the face of God. आइए हम प्रभु के चेहरे को खोजें. When we seek the face of God. जब हम प्रभु के चेहरे को खोजते हैं. God can raise help for you. और ये और वहां से हमारे लिए सहायता उठता है. You do not know from where the help will come. आपको नहीं पता कि सहायता कहां से आएगी. But when you bring your sickness, infirmities at the feet of the Lord. और जब हम अपने बीमारियों को, कमजोरियों को परमेश्वर के आगे लेकर आते हैं. When you are sick, when you are not well, bring your sickness at the feet of the Lord. जब आप बीमार होते हैं, अस्वस्थ होते हैं, तो अपने बीमारियों को प्रभु के आगे लेकर आए. There is tension in the family. और आपके परिवार में टेंशन है. There is problem in your business, in your job. और आपके नौकरी में, व्यवसाय में वहाँ पे समस्या है. There is confusion in your life and family. और आपके परिवार में, आपके जीवन में confusion है. Somehow you are under attack. और किसी तरह से आप आक्रमण में हैं. What you should do? आपको क्या करना है? Seek the face of God. आप प्रभु के चेहरे को खोजें. Bring everything at the feet of the Lord. सब कुछ को आप प्रभु के चरणों में लेकर आएं. Bible says, cast your cares, your burden unto the Lord. Bible कहती है कि अपने सारे बोझ को, समस्या को परमेश्वर के आगे लेकर आएं. He cares for us. और वो हमारा चिंता करता है. He is a faithful God. वो तो विश्वास योग्य प्रभु है. So seek the face of God.
और इसीलिए परमेश्वर के चेहरे को खोजे. When you are under attack, जब आप आक्रमण में हैं. Second thing Jehoshaphat did, और दूसरी चीज जो यहोशाफत ने किया, he prayed, उसने प्रार्थना की. We read from verse 4 to verse 12, और हम 4 से 12 तक पढ़ते हैं. I'm not going to read it now, मैं अभी इसे नहीं पढ़ूंगा. But here in these verses we read, पर हम इन आयतों में इसे पढ़ते हैं. Jehoshaphat along with many other people comes before God. यहोशाफत अपने अन्य लोगों के साथ परमेश्वर के आगे आता है. Yeah, he did not come alone before the Lord. हाँ, वो अकेले परमेश्वर के आगे नहीं आया. But he came along with the people. पर वो तो लोगों के साथ आया. Of the kingdom. अपने राज्य के लोगों के साथ आया. Men and their wives and their children. और वहाँ पे पुरुष थे, उनके पत्नियाँ थे, बच्चे थे. We can just read verse 13. और हम 13 आयत को हम पढ़ेंगे. Now all Judah with their little ones, their wives and their children stood before the Lord. और सब यहूदी अपने अपने बाल बच्चों, स्त्रियों और पुत्रों समेत यहोवा के सम्मुख खड़े रहे. Jehoshaphat comes as a leader of the kingdom. और यहोशाफत अपने राज्य के अगुआ के रूप में आगे आता है. He comes before the Lord. वो प्रभु के आगे आता है. For he resolved to seek the face of God. क्योंकि उसने ये संकल्प किया कि वो प्रभु को खोजेगा. Now he is praying. अब वो प्रार्थना कर रहा है. Humbling himself. अपने आप को विनम्र कर रहा है. Bringing all the application, supplication, petition before the Lord. और सारे अपने निवेदन को, प्रार्थनाओं को वो प्रभु के आगे लेकर आता है. So second thing Jehoshaphat did when he came under the attack of the powerful enemies. और तो दूसरी चीज जो यहोशाफत करता है जब विशाल सेना उसके उसको आक्रमण करता है. Praying is not wasting your time. प्रार्थना अपने समय को बर्बाद करना नहीं है. Prayer is powerful tool the Lord has given to us. पर प्रार्थना तो एक शक्तिशाली चीज है जो प्रभु ने हमें दिया है. When we pray from the depth of our heart, जब हम अपने हृदय की गहराई से प्रार्थना करते हैं, your situation changes. तो परिस्थिति बदलती है. The trajectory of your entire life will change. और आपके जीवन का पूरा मार्ग वो बदल जाता है. The prayer of people have changed the history. और लोगों के प्रार्थनाओं ने इतिहास को बदल दिया है. By prayer, people have brought back their dead. और प्रार्थना से लोगों ने जो मरे हुए हैं उन्हें वापस पाया है. Through prayer people have seen the deliverance and healing. और प्रार्थनाओं के द्वारा लोगों ने छुटकारा और चंगाई को देखा है. Through prayer people heart has changed. और प्रार्थनाओं के द्वारा लोगों के हृदय परिवर्तन हुआ है. And when we pray, और जब हम प्रार्थना करते हैं, God changes our own hearts also. परमेश्वर हमारे हृदय को भी बदलता है. Hallelujah. Hallelujah. Jehoshaphat resolved to seek the face of God. और यहोशाफत ने संकल्प किया कि वो प्रभु के चेहरे को खोजेगा. And he prays. और वो प्रार्थना करता है. Not only himself. वो अकेले ही नहीं. With all other men and women, the children. पर अपने सारे पुरुष, स्त्री, वहाँ उनकी पत्नी और बच्चों के साथ वो प्रार्थना करता है. That is united prayer. और इसका मतलब है कि संयुक्त का प्रार्थना. That is corporate prayer. और वो सामूहिक प्रार्थना है. There is power, there is anointing in the corporate prayer. और जब हम संयुक्त सामूहिक प्रार्थना करते तो वहाँ पे अभिषेक होता है. In Jesus said in Matthew chapter 18 verse 19. और यीशु ने मत्ती 18:19 में कहा. Again I say to you that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. फिर मैं तुमसे कहता हूँ, यदि तुम में से दो जन पृथ्वी पर किसी बात के लिए जिसे वे मांगे एक मन के हो, तो वो मेरे पिता की ओर से स्वर्ग में है उनके लिए हो जाएगी. No, we are learning some lesson out here. और हम यहाँ पे कुछ सीख रहे हैं. When church comes together in prayer, जब कलीसिया एक साथ प्रार्थना में आती है, there is power. वहाँ पे सामर्थ है. Because Jesus hears the corporate prayer. क्योंकि यीशु वो सामूहिक प्रार्थना को सुनता है. In prayer we say amen to one another's prayer. और प्रार्थना में हम एक दूसरे के प्रार्थनाओं को आमीन कहते हैं. And when two people agreeing on anything, और जब दो लोग किसी भी एक चीज में वो सहमति को दिखाते हैं, Jesus also says amen. तो यीशु भी वहाँ पे आमीन कहता है. Hallelujah. Hallelujah. So Jehoshaphat comes with the corporate prayer.
और यहोशाफत सामूहिक प्रार्थना के साथ आता है विद यूनाइटेड प्रेयर संयुक्त प्रार्थना के साथ माय ब्रदर सिस्टर व्हेन वी हैव अ वीकली प्रेयर मीटिंग इन द चर्च विद फास्टिंग मेरे भाई और बहनों जब हम हर हफ्ते उपवास के साथ जब हम प्रार्थना में मिलते हैं दिस इज पावरफुल और ये सामर्थ्य है We must not avoid this. हमें इसे अवॉइड नहीं करना है ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन और इस लॉकडाउन के समय में वी आर डूइंग अवर जूम प्रेयर हम अपने जूम के प्रार्थनाओं को कर रहे हैं I would encourage you. मैं आपको उत्साहित करूंगा Being at your own place. आप जब अपने घर में हैं, Let us join together. आइए हम एक साथ एकत्रित हो and pray together. और हम एक साथ प्रार्थना करें Hallelujah. Hallelujah. Believing God. परमेश्वर पे विश्वास करते हुए That in response to our prayers, कि जो हम प्रार्थना कर रहे हैं उसके उत्तर में God will bring again the normalcy in our nation, in our city. कि परमेश्वर वापस हमारे देश को हमारे शहर को जैसा था वैसा कर देंगे This nation will become COVID free nation. और हमारा राष्ट्र COVID free हो जाएगा The Lord will heal our nation. और परमेश्वर हमारे राष्ट्र को चंगाई देगा As we humble and pray and turn from wicked ways. जैसे हम अपने आप को विनम्र करते हैं और अपने दुष्टता के मार्ग से वापस मुड़ते हैं And pray together. और हम एक साथ प्रार्थना करते हैं Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. प्रभु की स्तुति Third thing Jehoshaphat did. और तीसरी चीज जो यहोशाफत ने किया. When he was under attack. जब वो आक्रमण में था. He hears the word of the Lord. वो प्रभु के वचन को सुनता है. We read verse 14 and 15. और हम 14 और 15 में पढ़ते हैं. It says here. और यहाँ ऐसा लिखा है. Then the spirit of the Lord came upon Jehaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jehiel, the son of Mattaniah. A Levite of the sons of Asaph in the midst of the assembly. And he said, Listen all you of Judah and you inhabitants of Jerusalem. And you, King Jehoshaphat, thus says the Lord to you. Do not be afraid or dismayed because of this great multitude. For the battle is not yours but God's. तब असाफ के वंश में से एजेकियल नाम एक लेवी जो जकराया का पुत्र और बेनायाह का पोता और मंतनाया के पुत्र येल का परपोता था उसमें मंडली के बीच यहोवा का आत्मा समाया और वो कहने लगा हे सब यहूदियों हे यरूशलेम के रहने वालों हे राजा यहोशाफत तुम सब ध्यान दो यहोवा तुमसे यह कहता है तुम इस बड़ी भीड़ से मत डरो और तुम्हारा मन कच्चा ना हो क्योंकि युद्ध तुम्हारा नहीं परमेश्वर का है And also we will read verse 17. और हम 17 को भी पढ़ेंगे You will not need to fight in this battle. Position yourselves, stand still. And see the salvation of the Lord who is with you. O Judah and Jerusalem, do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you. इस लड़ाई में तुम्हें लड़ना ना होगा हे यहूदा और हे यरूशलेम ठहरे रहना और खड़े रहकर यहोवा की ओर से अपना बचाव देखना मत डरो और तुम्हारा मन कच्चा ना हो कल उनका सामना करने को चलना और यहोवा तुम्हारे साथ रहेगा Hallelujah. Hallelujah. When you seek the face of God, जब आप परमेश्वर के चेहरे को खोजते हैं genuinely, अपने दिल से फ्रॉम द डेप्थ ऑफ द हार्ट अपने हृदय की गहराई से योर गॉड योर लॉर्ड ऑलमाइटी विल आंसर यू तो आपका परमेश्वर आपका प्रभु आपको जरूर उत्तर देगा फॉर ही इज अ प्रेयर हियरिंग अ प्रेयर आंसरिंग गॉड क्योंकि वो तो प्रार्थना सुनने वाला और उत्तर देने वाला है He is more than happy and willing to deliver us. वो तो बहुत खुश है कि वो हमें छुटकारा दे. From every calamity that might come against us. सारे विपत्तियों से जो हमारे विरोध में आता है. Hallelujah. Hallelujah. Jehoshaphat with all other people of Judah, their wives and children sought the face of God. और यहोशाफत अपने पूरे राज्य के लोगों के साथ उनके पत्नी और बाल बच्चों के साथ परमेश्वर के चेहरे को खोजता है. They were in the house of the Lord. वो तो परमेश्वर के भवन में थे. They were in the temple of the Lord. वो तो प्रभु के मंदिर में थे. Praying to the Lord. और वो प्रभु से प्रार्थना कर रहे थे. And now the word of God comes to Jehoshaphat. और अब यहोशाफत के पास परमेश्वर का वचन आता है. And to all Judah and Jerusalem. और पूरे यहूदा और यरूशलेम के पास.
What was the message? और ये संदेश क्या था? Do not be afraid. कि तुम मत डरो. Or be fearful or dismayed by this vast army. और ये जो विशाल सेना है इसको देखकर तुम्हारा मन कच्चा ना हो. Hallelujah. Hallelujah. It's so important, brothers, should hear the message of the Lord. और ये बहुत जरूरी है कि हम परमेश्वर के संदेश को सुने. Every time you hear the word of the Lord, और हर बार जब आप परमेश्वर के वचन को सुनते हैं, when you hear the preaching of the word of God, और जब हम जो वचन प्रचार किया जा रहा है उसको सुनते हैं, through His word, God wants to expel the fear from our heart, और अपने वचनों के द्वारा परमेश्वर डर और भय को हमारे हृदय से हटाना चाहता है. Unbelief, fear and discouragement are the ingredients and elements of defeat in believer's life. और अविश्वास भय और हतोत्साह विश्वासियों के जीवन में पराजय का तत्व होता है. When we are gripped with the fear, और जब हम भय के वो जकर में होते हैं, the fear of the devil, fear of death, fear of poverty, fear of failure, और शैतान का भय, गरीबी का भय, दुष्ट आत्मा, वो सारे चीजों का भय, that's the element devil uses, और ये तत्व को शैतान इस्तेमाल करता है to defeat us, कि वो हमें पराजय कर सके. And the Bible says, और पर बाइबल कहती है, the perfect love cast out the fear, कि सिद्ध प्रेम भय को हटाता है. Bible says, बाइबल कहती है, God has not given a spirit of fear, परमेश्वर ने हमें भय की आत्मा को नहीं दिया है. Now the Lord speaks to Jehoshaphat, और अब प्रभु यहोशाफत से बात करता है, encouraging him and his people, और उसे और उसके लोगों को उत्साहित करता है, fear not, भयभीत ना हो, don't be afraid of the vast army, और इस विशाल सेना से मत डरो. Hallelujah. Hallelujah. I will go before you. मैं तुम्हारे आगे जाऊंगा. This is not your battle. ये तुम्हारा युद्ध नहीं है. I will fight for you. मैं तुम्हारे लिए लड़ूंगा. I will deliver you. मैं तुम्हें छुटकारा दूंगा. Hallelujah. Hallelujah. This is what every time you and I will hear when we seek the face of God. और यही हम हर बार सुनेंगे जब हम परमेश्वर के चेहरे को खोजेंगे. Brother, sister, God responds our faith. मेरे भाई और बहनों, परमेश्वर हमारे विश्वास का प्रतिक्रिया करता है. God doesn't respond to our need. परमेश्वर हमारे आवश्यकताओं को उसका प्रतिक्रिया नहीं करता है. God wants you and me to have faith in God. परमेश्वर चाहता है कि हम उस पर विश्वास को रखें. That is why very important for us to hear the word of God. इसीलिए ये बहुत जरूरी है कि हम उसके वचन को सुने. Because when we hear the word of God builds up our faith. क्योंकि जब हम परमेश्वर के वचन को सुनते हैं तो परमेश्वर का वचन हमारे विश्वास को बढ़ाता है. When Jehoshaphat heard this message, और जब यहोशाफत ने संदेश को सुना, and the other people of Judah and Jerusalem heard this message, और जब दूसरे यहूदा और यरूशलेम के लोगों ने इस वचन को सुना, what happened? क्या हुआ? Hallelujah. Hallelujah. People were so much, you know, I mean, they were so much full of faith. और वहाँ पे लोग तो विश्वास से भर गए. No more fear in them. और उन पे डर या भय अब नहीं रहा. Hallelujah. Hallelujah. So Jehoshaphat hears the word of God. और यहोशाफत परमेश्वर के वचन को सुनता है. God speaks to us through His written word. और परमेश्वर अपने लिखे हुए वचन के द्वारा हमसे बात करता है. God speaks to us through the preached word of God. और परमेश्वर हमसे जो वचन प्रचार किया जाता है उससे बात करता है. God speaks to us through prophetic word. और परमेश्वर हमसे भविष्य रूचक वचन से बात करता है. Hallelujah. Hallelujah. Even God speaks through dreams and visions. और परमेश्वर हमसे स्वप्न और दर्शन से बात करता है. But we must pray to God. पर हमें परमेश्वर से प्रार्थना करना है. We must resolve to seek the face of God in times of trouble. हमें ये संकल्प करना है कि आवश्यकता के समय में हम परमेश्वर को खोजे. Fourth thing Jehoshaphat did. और चौथी चीज जो यहोशाफत ने किया. He believed the Lord and His word. और उसने प्रभु और उसके वचन पर विश्वास किया. We read verse 20. और हम 20 को पढ़ते हैं. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem.
believe in the Lord your God and you shall be established. Believe his prophets and you shall prosper. बिहान को वे सवेरे उठकर टेकोआ के जंगल की ओर निकल गए और चलते समय यहोशाफत ने खड़े होकर कहा, हे यहूदियों, हे यरूशलेम के निवासियों, मेरी सुनो, अपने परमेश्वर यहोवा पर विश्वास रखो, तब तुम स्थिर रहोगे, उसके नबियों की प्रतीत करो, तब तुम कृतार्थ हो जाओगे। यहोशाफत बिलीव द मैसेज ऑफ द लॉर्ड। यहोशाफत ने परमेश्वर के संदेश को विश्वास किया। हालेलुया। हालेलुया। It's very important, my brother and sister, when the Lord speaks to us। और ये बहुत जरूरी है मेरे भाई और बहनों, जब प्रभु हमसे बात करता है। When the word of God comes to us। जब परमेश्वर का वचन हमारे पास आता है। We must receive it thankfully, believe the Lord God Almighty and His word। और हमें धन्यवाद होकर उसे ग्रहण करना है और जो वचन हमारे पास आया है हम भी उस पर विश्वास करना है। And act upon the word of God। और जो वचन आया है उस पर उसके अनुसार हमें कार्य को करना है। Bible says in James। और बाइबल याकूब में यह लिखा है। Be the doer of the word of God। कि जो परमेश्वर का वचन है उसके करने वाले बने। Not only listener to the word of God। केवल सुनना ही नहीं। One who only hears the word of God, doesn't do it, he deceives himself। और जो मनुष्य केवल परमेश्वर के वचन को सुनता है और करता नहीं है वो अपने आप को छल रहा होता है। When Jehoshaphat heard the message from the Lord, और जब यहोशाफत ने परमेश्वर के संदेश को सुना, he acts upon that word। और जैसा वो वचन कहता है उसके अनुसार उसने कार्य को किया। And he encourages his people। और अपने लोगों को वो उत्साहित करता है। To believe the word of God। कि परमेश्वर के वचन पर विश्वास करे। To believe the prophets of the Lord। कि जो परमेश्वर प्रतिज्ञा किया उस पर विश्वास करे। And when we believe the word of God। और जब वे परमेश्वर के वचन पर विश्वास करते हैं। What will happen? क्या होता है? We will prosper। हम तो संपन्न होते हैं। We will be established। और हम तो established होते हैं। What he says in verse 20। और वही यहाँ पे 20 में लिखा है। Glory to God। परमेश्वर की महिमा हो। So Jehoshaphat believes the word of God। और यहोशाफत परमेश्वर के वचन पर विश्वास करता है। Hallelujah। Hallelujah। So my brother, sister, मेरे भाई और बहनों, I want to encourage you today। मैं आपको आज उत्साहित करना चाहता हूँ। Week after week we hear the word of God। और हर सप्ताह हम परमेश्वर के वचन को सुनते हैं। And we also read our Bible on a daily basis। और हर रोज हम बाइबल को पढ़ते हैं। हालेलुया। हालेलुया। It's a wonderful thing to do। और ये बहुत अच्छी बात है। If you have not developed the reading of the Bible every day, अगर आप रोज बाइबल को नहीं पढ़ते हैं, if you don't have a strong devotional time, और अगर आपके पास परमेश्वर के साथ वो मजबूत समय, घनिष्ठ समय अगर आप नहीं बिताते हैं, If you're not worshiping God on a daily basis, अगर आप हर रोज परमेश्वर की आराधना नहीं कर रहे हैं, then you are less likely to hear the word of God। तो आप बहुत कम परमेश्वर के वचन को सुनेंगे। Because you must have the hunger। क्योंकि आपके अंदर वो भूख होना जरूरी है। You must give a priority to hear the word of God। आपको परमेश्वर के वचन को सुनने में समय को देना है। Hallelujah। Hallelujah। No, this is my desire for all my brother, sister। और मेरे सारे भाई और बहनों के लिए ये मेरी इच्छा है। By coming before you every week with the word of God। कि हर सप्ताह परमेश्वर के वचन के साथ मैं आगे आता हूँ। That somehow we will be able to inculcate habit of seeking the face of God। कि हम हर रोज परमेश्वर को चेहरे को हम खोजे। Hallelujah। Hallelujah। So Jehoshaphat believed the message of the Lord। और यहोशाफत परमेश्वर के वचन पर विश्वास कर And fifth thing Jehoshaphat did when he was under attack। और पांचवी चीज जो यहोशाफत करता है। He praises, he worships the Lord। वो परमेश्वर की स्तुति और आराधना करता है। We read verse 21। और हम 21 को पढ़ते हैं। When he had consulted with the people, he appointed those who should sing to the Lord and who should praise the beauty of holiness, and as they went out before the army and were saying, Praise the Lord, for his mercy endures forever। तब उसने प्रजा के साथ समेत करके कितनों को ठहराया जो कि पवित्रता
से स्वाभिमान होकर हथियार बंदों के आगे आगे चलते हुए यहोवा के गीत गाए और यह कहते हुए उसकी स्तुति करे कि यहोवा का धन्यवाद करो क्योंकि उसकी करुणा सदा की है। It is so amazing to see here in this passage of the Bible. और ये बहुत अद्भुत है कि हम इस अध्याय में ये देखते हैं। The weapon for the battle. और ये जो युद्ध का हथियार था, you know, became their praise and worship. वो तो उन आराधना और प्रशंसा हुआ। You know, when Jehoshaphat, you know, set, you know, worship leaders, the choir to sing for the Lord. और जब यहोशाफत में आराधना के अगुए आराधना करने वालों को उनके आगे भेजा, When they started praising God, worshiping God, जब उन्होंने स्तुति और प्रशंसा वो करने लगे, What happened? क्या हुआ? Let's read verse 22 onwards. और हम 22 से हम पढ़ते जाएंगे। As they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir who were invading Judah and they were defeated. जिस समय वे गाकर स्तुति करने लगे, उसी समय यहोवा ने अमोनियों, मोआबियों और सेईर के पहाड़ी देश के लोगों पर जो यहूदा के विरोध आ रहे थे, घाटकों को बैठा दिया और वे मारे गए। And verse 23 says, और 23 में लिखा है, The Ammonites and Moabites rose up against the men from Mount Seir to destroy and annihilate them. After they finished slaughtering the men from Seir, they helped to destroy one another. क्योंकि अमोनियों और मोआबियों ने सेईर के पहाड़ी देश के निवासियों डराने और सत्यनाश करने के लिए उन पर चढ़ाई की और जब वे सेईर के पहाड़ी देश के निवासियों का अंत कर चुके तब उन सबों ने एक दूसरे के नाश करने में हाथ लगाया। What did Jehoshaphat and his people do? यहोशाफत और उसके लोगों ने क्या किया? He did not use his army. और उसने अपने सेना का इस्तेमाल नहीं किया। Before the army, the choir went out. और सेनाओं के आगे तो आराधना करने वाले गए। Playing music, singing, you know, I mean praising God, worshiping God. और वो तो बाजाओं को बजा रहे थे, गाना को गा रहे थे और परमेश्वर की स्तुति प्रशंसा कर रहे थे। And they praise God and worship God. God said ambush against them. और जैसे वे स्तुति और प्रशंसा कर रहे थे तो परमेश्वर ने उनके लिए घातकों को बैठा दिया। हालेलुया। हालेलुया। There was total confusion in the enemy's camp. और शत्रु के तंबू में वहां पे कंफ्यूजन हो गया। They started killing one another. वो तो एक दूसरे को मारने लगे। Slaughtering one another, destroying one another. वो एक दूसरे को घायल करने लगे, एक दूसरे को मारपीट करने लगे। If you go on reading, अगर आप इसे पढ़ते जाएंगे, Jehoshaphat and the army went only to collect the booties there. और वो तो सिर्फ वो चीजों को लेने के लिए वहाँ पे गए। Hallelujah. Hallelujah. The vast army was destroyed. और वो महान विशाल सेना वहाँ पे नाश हो गए। Jehoshaphat did not use a weapon. और यहोशाफत ने कोई हथियार का इस्तेमाल नहीं किया। That was his weapon. उसका हथियार क्या था? He resolved to seek the face of God. उसने ये संकल्प किया कि वो परमेश्वर के चेहरे को खोजेगा। He resolved to pray and seek the face of God. उसने संकल्प किया कि वो परमेश्वर के चेहरे को खोजेगा प्रार्थना के साथ। He resolved to hear the voice of God, hear the word of God. और उसने संकल्प किया कि वो परमेश्वर के वचन को सुनेगा। He believed the message of the Lord. और उसने परमेश्वर के संदेश को पर विश्वास किया। He believed the word of God. उसने परमेश्वर के वचन पर विश्वास किया। And he praised and worshiped God. और उसने परमेश्वर की स्तुति आराधना की। There is power in anointed praise and worship, my brother, sister. और स्तुति और आराधना में सामर्थ्य और अभिषेक है। Every time we child of God, believers of God. और हर बार जब एक परमेश्वर का बच्चा विश्वासी, Even as a family. एक परिवार के रूप में भी, You may be father, your wife, your children come together in your family to worship God. आप पिता हो सकते हैं, माता बच्चे जब एक साथ परमेश्वर की आराधना करने के लिए आते हैं, You pray together. आप एक साथ प्रार्थना करते हैं, You worship together. आप एक साथ आराधना करते हैं, God brings deliverance to you. परमेश्वर आपके जीवन में छुटकारा को लाता है। Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. God establishes you. परमेश्वर आपको स्थिर करता है. He prospers you. वो आपको संपन्न बनाता है. You only see the defeat of your enemies. और आप अपने शत्रुओं को नाश होते हुए देखते हैं. Hallelujah. Hallelujah. And one of the interesting thing we see here. और एक दिलचस्प बात जो हम यहाँ देखते हैं. We read in 2 Chronicles 20 verse 5. और हम इसे दूसरा इतिहास 20 का 5 में पढ़ते हैं. And verse 29. 29 में भी. The entire episode started in the temple in the house of God. और ये पूरा जो ये घटना यहाँ पे घटा ये परमेश्वर के मंदिर से शुरू हुआ. And it ends in the temple of in the house of God. और ये परमेश्वर के मंदिर में ही इसका समाप्त होता है. Oh, there is power to be in the house of the Lord. ये बहुत जब हम परमेश्वर के भवन में होते हैं तो वहाँ पे सामर्थ्य होता है. The house of God means the presence of God. परमेश्वर का भवन का मतलब है परमेश्वर की उपस्थिति. It's a powerful thing to be in the presence of God. और ये बहुत सामर्थ्य चीज है जब हम परमेश्वर की उपस्थिति में होते हैं. Hallelujah. Hallelujah. And we have to choose to come in the presence of God. और हमें ये चुनाव को करना है कि हम परमेश्वर की उपस्थिति में आए. This five things we see Joseph did when he was under attack. और ये पांच चीज को यहोशाफत ने किया जब उसके विरोध में आक्रमण हुआ. Oh, the mighty and vast army was coming against him. और ये विशाल सेना उसके विरोध में आ रही थी. But because he was a good believer. पर क्योंकि वो तो एक अच्छा विश्वासी था. हालेलुया. हालेलुया. He sought the face of God. उसने परमेश्वर के चेहरे को खोजा. Today we are going through difficult times. और आज हम कठिन समय से गुजर रहे हैं. Even now many of us are going through very hard times. और अभी भी हम में से बहुत कठिन समय से गुजर रहे हैं. Still fear is there. और अभी भी भय है. We do not know what will happen next. हमें नहीं पता कि अब आगे क्या होगा. Third wave may be around the corner. और जो थर्ड वेव है वो आसपास हो सकता है. कोविड थर्ड वेव. कोविड का जो थर्ड वेव है. You know, I don't know how many more waves will come. और मुझे नहीं पता कितने और वेव्स आएंगे. We do not know what will happen next. हमें नहीं पता कि आगे क्या होगा. But one thing you and I can do. पर एक चीज आप और मैं हम कर सकते हैं. We can seek the face of God. हम परमेश्वर के चेहरे को खोज सकते हैं. No matter what happens, my brother, sister. कुछ भी क्यों ना हो मेरे भाई और बहनों. When we seek the face of God. जब हम परमेश्वर के चेहरे को खोजते हैं. When we stand in the presence of God. जब हम परमेश्वर की उपस्थिति में यहोशाफत और उसके लोगों की तरह खड़े होते हैं. Deliverance will come to us. छुटकारा हमारे लिए आएगा. Bible says. बाइबल कहती है. Even in the time of famine. और अकाल के समय में भी. The Isaac sowed the seed and planted hundredfold harvest. और इसाक ने बीज को बोया और 100% उसने फल को काटा. God knows how to prosper even in the time of famine. परमेश्वर को पता है कि अकाल के समय में भी हमें कैसे संपन्न बनाना है. God knows how to prosper you. परमेश्वर को पता है कि आपको कैसे संपन्न God knows बनाना how है. To open closed doors for you. परमेश्वर को पता है कि कैसे बंद द्वार को आपके लिए खोलना है. God responds to our faith. और परमेश्वर हमारे विश्वास का वो प्रतिक्रिया को करता है. God doesn't respond to our need. वो हमारे आवश्यकता को नहीं देखता. Don't live in self-pity. आप आत्मदया में ना जिए. Have faith. विश्वास को रखे. Build up your faith. अपने विश्वास को बढ़ाए. Yes, there will be attacks. हाँ, आक्रमण होगा. Bible says when the evil days come. बाइबल कहती है कि जब बुरे दिन आएंगे. Doesn't say if the evil days come. बाइबल ये नहीं कहती कि अगर वो आएगा. Evil days will come. बुरे दिन तो जरूर आएंगे. हालेलुया. हालेलुया. But we have to, you know, we have to learn to come in the presence of God, seek His face. पर हमें सीखना है कि हम परमेश्वर की उपस्थिति में आए और उसके चेहरे को खोजें. God bless you, my brother, sister. परमेश्वर आपको आशीष दे. I believe you have been encouraged this morning. और मैं विश्वास करता हूँ कि आज के सुबह आप उत्साहित हुए होंगे. These are principles in the Word of God. और ये तो परमेश्वर के वचन के सिद्धांत हैं. Hallelujah. Hallelujah. I want to pray for you all. मैं आप सभी के लिए प्रार्थना करना चाहता हूँ. Shall we close our eyes and bow our heads? आइए हम अपने आँखों को बंद करें और हम अपने सर को झुकाएं. I will pray. आइए हम प्रार्थना करें. Dear Lord Jesus. प्रिय परमेश्वर यीशु. Thank you for bringing your word to us. धन्यवाद आपके वचन को देने के लिए. Thank you, Lord, for the powerful word.
धन्यवाद आपके सामर्थ्य वचन के लिए एंड द ट्रेजर ऑफ योर लॉर्ड द वर्ड आपके वचन का वो धन के लिए Lord God, you are making us so rich in your word. प्रभु परमेश्वर आप हमें अपने वचन में धनी बना रहे हैं. Lord, give us also grace to put your word into practice. हमें अनुग्रह दे कि हम आपके वचन को अभ्यास में लगाए. For it is a waste of time to hear the word of God and not to put it into practice. क्योंकि ये समय की बर्बादी होगी कि अगर हम केवल आपके वचन को सुने और उसे हम अभ्यास में ना करें. Lord, I just pray to you. प्रभु मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ. Even today, after hearing this wonderful message, O Lord. और आज ये सुंदर वचन संदेश को सुनने के बाद. And hearing what Joseph did when he was under attack. और ये सुनकर कि यहोशाफत ने क्या किया जब उसके विरोध में आक्रमण हुआ. Help us all to do the same. हमें सहायता करें कि हम भी ऐसा ही करें. For you are the same Lord God Almighty. क्योंकि आप तो वही महान परमेश्वर हैं. What you did many years before, you can do it again. जो आपने बहुत साल पहले किया, आप वो अभी भी कर सकते हैं. You are not a God of first or second chance only. आप तो केवल पहला और दूसरा चांस के परमेश्वर ही नहीं हैं. Give your children many chances, O Lord. आप तो अपने बच्चों को बहुत सारे chances को देते हैं. Even today we have a new day before us. और आज भी हमारे आगे एक नया दिन है. Help us to resolve to seek your face. हमें सहायता करें कि हम ये संकल्प को बनाएं कि हम आपके चेहरे को खोजें. For ourselves, for our family. हमारे लिए, हमारे परिवार के लिए. Thank you, Lord Jesus. धन्यवाद यीशु. Also, I pray, Father God. अब मैं फिर भी प्रार्थना करता हूँ. Please stretch out your healing hand. अपने हाथ, अपने चंगाई करने वाले हाथ को बढ़ाए. And touch every sick and weak, my brother, sister. और जो भी मेरे भाई और बहनों बीमार है, उन्हें स्पर्श दे. Heal them, O Lord Jesus. उन्हें चंगाई दे प्रभु. Bless them, O Lord Jesus. उन्हें आशीष दे प्रभु. Yes, Lord God, touch them. और हाँ प्रभु उन्हें स्पर्श दे. You know their every need, O Lord. आप उनके सारे आवश्यकता को जानते हैं. Father God, open up new doors for them. परमेश्वर पिता उनके लिए नए द्वारों को खोले. Remove all confusions from their life. और उनके जीवन से सारे कंफ्यूजन को हटा दे. Bless them, O Lord Jesus. उन्हें आशीष दे प्रभु यीशु. Bless them, O Lord. उन्हें आशीष दे प्रभु. Father God, help us all to do the word of God. प्रभु हमें सहायता करें कि हम सब आपके वचन को करने वाले बने. Said to his people, जैसे यहोशाफत ने अपने लोगों को कहा, Believe the word of God. परमेश्वर के वचन पर विश्वास करो. Then you will be established. कि तुम स्थिर बनो. And you will be prosperous. और तुम संपन्न बनोगे. Thank you, Lord Jesus. धन्यवाद यीशु. For a wonderful plan for us. आपके अच्छे योजना के लिए. In the mighty name of Jesus, we ask this prayer. और यीशु के महान नाम में प्रार्थना को मांगते हैं. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise I believe you have been blessed today. और मैं विश्वास करता हूँ कि हमने आशीष को पाया है. We share the grace together. आइए अनुग्रह को एक साथ बोले. You can read this grace in the, on the, on your screen, Hindi and English. और आप इसे अपने स्क्रीन में हिंदी और इंग्लिश में पढ़ सकते हैं. Let's say it together. आइए हम एक साथ इसे बोले. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with us now, forever, ever. Amen.